तो भाई हमारी गाड़ी में आ गया है इंजन का काम। और इसमें इंजन का मेजर काम आया है इसका ब्लॉक पिस्टन चेंज करने का। तो इसका ये ख़राब हो गया है, ब्लॉक पिस्टन, ये दोनों चीज़ ख़राब हो चुकी है। इसमें नए वेल्व भी डल रहे हैं और ये पूरा इसका सारा परिवार हमने खोल के रखा है। तो ये सारी चीज़ें इसमें चेंज हो जाएगी। वीडियो आपको पूरी देखने मिल जाएगी मेरे यूट्यूब चैनल पर, तो आप वीडियो को भी पूरी तरीके से देख लेना। तो कोई भी डाउट रहेगा तो मुझे कमेंट में पूछ लेना।